खबर छत्तीसगढ़ रायपुर से आपको बता रहे हैं, जहां छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में तेज बारिश का ऑरेंज अलर्ट बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा और नारायणपुर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के अन्य राज्यों में बारिश गतिविधियां रहेंगी कमजोर। रविवार से को सबसे अधिक बारिश दोरनापाल में दर्ज हुई। बड़ी खबर आपको छत्तीसगढ़ के रायपुर से बता रहे हैं, जहां छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में तेज बारिश का ऑरेंज अलर्ट बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा और नारायणपुर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के अन्य राज्यों में बारिश की गतिविधियां कमजोर रहेंगी। रविवार को सबसे अधिक बारिश दोरनापाल में दर्ज की गई है।